तो ये ब्लॉग को बंद करो जल्दी से जल्दी अभी। नहीं करो तो करें। करो करो। आज तक आपने धर्म परिवर्तन के बारे में सुना होगा कि बहुत सारे लोग धर्म परिवर्तन कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? धर्म परिवर्तन। हाँ हाँ हाँ। आज कुछ लोग तो नीचे दिखाओ रे, कुछ दिख नहीं रहा। हाँ कुछ लोग जेंडर परिवर्तन भी करते हैं। जैसे कि तुम। ठीक है, तुम करने वाला नया है? मामला रिसेंटली प्रकाश में आया है। क्या? जहां एक महिला ने हाँ अपना हाँ नाम तो छोड़िए, टाइटल भी परिवर्तन कर लिया। लेट मी क्लियर माई सेल्फ ब्रो। अरे इधर घुमाओ ब्रो। आगे चलो ना, आगे चलो, आगे चलो।